معزز خواتین و حضرات اور تمام دیویوں اور سجنوں لیڈیز اینڈ جینٹلمین کہ آج تک ہم لوگ یہ بہت باتیں سنتے آئے ہیں کہ اور کچھ لوگ جانتے بھی ہیں کچھ نہیں بھی جانتے ہیں لیٹس بی آنیسٹ ٹو تھوڑی سی ڈپلومیسی کو سائڈ پہ کر کے کہ یہ ہمارا جو ہندوستانی سنگیت ہے یہ فوک سے کیسے آیا اس کے ماتا پتا تو فوک ہی ہے اور اس میں فوک میں اور اس میں کیا فرق ہے وہ فرق جو اس میں بیسک اور مین ہے وہ ہے مینرزم کا جب ہم اسی فوک کو اس میں سے کوئی راگ نکالتے ہیں تو اسے ڈسپلن کر لیتے ہیں ایک اس کا قانون بنا لیتے ہیں اس کے دائرے میں رہتے ہیں اس کا نام ہے راگداری سنگیت اور جتنا ہلکا کرتے چلے جاتے ہیں وہ اسی طرح وہ ایک فوک کی دھن رہتی ہے تو میں ایک دھن پہلے پیش کروں گا جو سندھ میں گائی جاتی ہے سندھڑے کے نام سے اور وہ فوک ہے اس میں سندھی زبان میں بھی نیچرلی ہیں فوک پنجاب میں کیسے یوز ہوئی اور اس کے بعد اسی سروں سے بزرگوں نے کس طرح سے جے بنتی اس کو لیا وہ دیکھنے کی چیز ہے اور یہ بڑی پرانی ریسرچ ہے ہمارے خاندان کے لوگوں کی اور اسپیشلی میرے دادا بڑے غلام علی خان صاحب ہمارے دادا اور ان کی اور ہمارے چچا منور علی خان صاحب کی 1987 میں دولت رام کالج میں ایک لیکچر ڈیمونسٹریشن بھی ہوا تھا تو اس میں بھی استاد جی منور علی خان صاحب نے اس پہ بات کی تھی اس کی ایک وٹنس یہ پریملا آنٹی یہاں بیٹھی ہوئی ہیں یہ بھی تھی وہاں اور ہم لوگوں نے وہاں پر وہ سنا تھا سو آپ سب کی اجازت سے ہم شروع کر رہے ہیں آنٹی آپ کی بھی اجازت سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ سروں کے جادو کا نام سنگیت ہے سنگیت اپنا اثر تبھی دکھاتا ہے جب اسے گایا بجایا جائے ڈھنگ سے ورنہ ہر انسان کی زندگی میں کہیں نہ کہیں وہ سنگیت سے جڑا ہوا ہوتا ہے اور وہ اپنے حساب سے اس کو گاتا ہے اسے ہم لوک سنگیت اسے فوک کہتے ہیں جیسے ایک لے مین اپنی ایک دھن گاتا ہے ہر پوری دنیا کے علاقوں میں دھنیں اوپر والے نے ان کے کلچر اور ان کے رہن سہن کے حساب سے دی ہوئی ہیں وہ کچھ ہم آپ کو گا کے بھی بتائیں گے تو اب ہم جیسے سندھڑے سے شروع کرتے ہیں پہلے دھن اب وہ سندھی کیسے گاتے ہیں زبان بھی سندھی ہے ہو یہ مانڈ نہیں ہے یہ میں پہلے کہہ دوں یہ سندھڑا ہے دانی دانی سن دا پام گریسا سارے کام پام گریسا یہ سندھڑا ہے کہوری اور سندھڑا اب اس کو پنجاب میں بہت یوز کیا ہے گیا یار بدنی تیار چنگ کوئی نہ کیتیا ساڈا دل موڑ دے اب میں نے سمپل طریقے اب اس کو تھوڑا بن چنا کے گائیں اس کو یار بدنی تیا یار بدنی تو چنگی کوئی نہ اٹس ویری سملر ٹو مانڈ پر یہ مانڈ نہیں ہے یہ سندھڑا اسی سے جے جے بنتی کیسے لی گئی ہم س Oh.
अब जब इसका कानून बनता है एक उसका, तो किस तरह उन्होंने इसको इसके नए नए आविष्कार किए। मापा अब के दे संग से जय जय वंती गाई जाए। मापा ने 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 जा ने द प प द ग म प म ग रे रे ग रे सा। ये फोक संगीत से ही इसका वो आया है। मगर ये गामा पलग गामा मामा गरी गरे सा सने जरे दने पारी हरी हरी गामा मामा पा पामा बने दरे धाने ने ना बदा गामा पामा गरी मगर गरी गरे दने दरे दने पारी रे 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 गा गा मा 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 पा पा मा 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 रे रे गा गा रे गा रे गा नि गा रे सा। इसी तरह अलग अलग रागों में थोड़ा सा जो चीजें कुछ मैंने मेरे दिमाग में थी तो मैंने उन्हें नोट डाउन कर लिया कि वहां पर जाके तो थोड़ा कंफ्यूजन आया। कण सुर क्या है? कण जो इस्तेमाल होता है सुर में, इधर मेरी तरफ ध्यान दीजिए आप, क्योंकि हम लेक्चर डेमोंस्ट्रेशन में बैठे हुए हैं ना। हाँ जी, पंचम छेनी तरह। अब जैसे पा एक सुर है, रे सा जा, रे रे मा मामा। अब ये पा में कंड कैसे लगेगा तीवर माँ का, और तीवर माँ से कंड दे के पा में कैसे जाएंगे? कन सुर जिसे हम कहते हैं कि उसको जरा सा मा, ये तो हो गया पूरा मा मा, ये पंचम का कंड ले रहे हैं हम मा पा पा। अब तीवर मध्यम का कर्ण पा, सीधा सुर जाएंगे तो पा मा पा पा, ये कर्ण मा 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 पा पा मा रे रे मा। मोस्टली ऐसे रागों में जिसमें के तीव्र मध्यम तीव्रता के साथ लगती है, उसमें मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि वो पंचम की अंश उसमें आने लगती है। मा मा मा, ये श्याम कल्याण में भी ये होता है मा मा पा गा गा मा रे रे बने ने। इसी की कंटिन्यूएशन में एक चीज़ आती है खटका। ये चीज़ें डिस्कस नहीं होती मोस्ट ऑफ द टाइम जब भी आप लेक्चर डेमोंस्ट्रेशन, आई एम सॉरी मैं इसलिए नहीं कह रहा, जो लोगों ने पहले किया है या किया है, आजकल ज़्यादातर रागों के नाम बता दिए, वक्त बता दिए। अब खटका है क्या, इसी की कंटिन्यूएशन में है वो, जो हमारी तालीम में आया तो मैं उसको अपनी इतनी 15-20 साल जो भी उससे भी पुरानी कापियाँ जो मेरे पास लिखी हुई उस्तादों ने जो तालीम दी, चचा ने हमारे, और तो वो मैं
कांट छांट को उसको एक जगह करके लाए हूँ, क्योंकि अलग अलग वक्त में अलग अलग चीज़ें सीखने को मिली हैं। तो खटका भी इसी की कंटिन्यूएशन है, तो उसको सो हम थोड़ा सा आपको, वैसे खटके के मानी जो मेन मैं थोड़ा और आसान करता हूँ, झटके के हैं, पा बा बा मा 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 ओ पा बा अब पा बा बा एक ही सुर पे जैसे किया पा बा बा। और ये नोम तोम के अलाप में खासकर ध्रुपद में ये बहुत चीज वो कर ए रे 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 नो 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 ए रे रे नो ए रे रे नो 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 नो। और एक ही सुर को तीन या दो दफा सुर में कहना वो बहुत मुश्किल होता है। मा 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 इसकी आंस भी सुर में आए ए रे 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 मा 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 पा बा बा मा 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 ए रे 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 सा रे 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 सा रे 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 मा मा बा रे रे मा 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 रे दा ने दा मा रे मा बा रे रे मा मा बा पा मा बा ने दा ने दा ने दा बा ने दा बा धा मा मा बा धा मा बा मा रे दा ने दा मा रे मा बा। अब मैं गायकी में चला जाऊंगा तो मैं इसे डेमोंस्ट्रेशन में रहने देता हूँ। ये ध्रुपद के नोम तोम के अलाप में ये बहुत आता है। फिर आती है मींड, इसके कनेक्ट में एक चीज आएगी मींड, ताकि मैंने कंटिन्यूएशन लिखी। मैंने जैसे आपसे अर्ज किया कि ये 20-30 साल जो हम सीखते रहे तो अलग अलग रागों में अलग अलग सुरों के हिसाब से तालीम ली, तो मैंने उसे एक पेपर पे लिख लिया आज यहाँ पर लाने के लिए, ताकि वो जब एक के बाद एक चीज़ जो भी सुनने वाले उन तक करेक्टली पहुँच जाए। अब मीट के कई प्रकार होते हैं। एक ही है अरे सारंग, उसमें ये दोनों चीजें करके आपको दिखाई हैं कि मींड क्या है। अब मींड के बाद आता है सूत, जैसे किसी चीज को सूता जाता है सीधा। जैसे आपने कभी देखा होगा कि डोर या मांझे जो बनाते हैं पतंग, तो वो पहले वो धागे को एक जगह पे कस के वो बांध देते हैं और फिर उसके बाद उसके ऊपर लगाते हैं। तो सीधे जाने सूत को सुर में कैसे करना है वो हम आपको करके दिखाएंगे।
sa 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 re sa sa re ga re pa ma ga re sa pa. अब यहाँ कोई जमजमा खटका मुरकी झटका कुछ नहीं आएगा पा, ये यहाँ तक मेंढ भी नहीं है ये पा मा सूतना पा म ग रे साइड में ये। इसके बाद आता है सरक, सरकना किसी चीज का खिसक जाना एक से दूसरे सुर, दो से तीन सुर पे। अब जैसे रे गा मा रे, अब ये बीच का सुर जो है वो उसको तेजी से रे रे गा मा, ये रे गा पा परे गा मा सारे सा सारे गा मा परे रे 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 गा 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 मा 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 रे रे जाने जा रे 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 सा गा रे गा मा सा। ये सरकना है कि सुर का गा मा पा गा मा पा मैं इसको कट शॉर्ट करके रागों की तरह बताऊं। मेन चीज जो आएगी मैं थोड़ी छोड़ दे रहा हूं, गमक के जो प्रकार हैं, लहक कहते हैं गमक को, ये भाई साहब थोड़ा इसके ऊपर और रोशनी डालेंगे और करके दिखाएंगे कि तीन ताल के साथ अब जब विलंबित की लय होती है उसमें गमक और लहक की कौन कौन से अंग बरते जाते हैं। अब जैसे हम एक बंदिश ले लेते हैं तीन ताल की और उसको कैसे करेंगे। अब ये बहलावे अंग से ख्याल को हम गाएंगे। रात का ही राग है लेकिन क्योंकि लेक्चर है इसमें चलेगा सब। अब गमक को करना एक है लहक एक है गमक, पोर्शन दोनों अलग हैं लेकिन गमक और लहक को थोड़ा समय पहले गमक का एक छोटा सा एक उदाहरण पेश करता हूं। Yeah.
तालीम हम तक आई है, जो तालीम हमें दी गई है, उसमें इस पे बहुत जोर दिया गया है। उसकी सुंदरता ना खराब, हाँ मतलब उसकी जो सुंदरता है वो खराब ना हो। एक ये भी अंदाज है, ये अंदाज है, ये को हम इसको ये नहीं कह सकते कि ये अंदाज सही नहीं है। किसी भी चीज के लिए ये नहीं कह सकते कि ये सही नहीं है, वो सब सही है, लेकिन अपने अपने तरीके हैं, अपने अपने दायरे हैं। जो दायरा, जो तालीम हम तक पहुंची है वो यही है कि बेटा जब भी गमक करो तो गमक के जो सुर हैं वो सुर पूरे लगने चाहिए, वो फैलने नहीं चाहिए। अब ये जो है ये बहुत मुश्किल वजन है, अब वो ना रे है ना सा है ना गा है, वो बीच में एक चीज है। ये बड़ी गौर करने की चीज है, जो स्टूडेंट बैठे हैं यहाँ, जो बच्चे सीख रहे हैं, वैसे तो यहाँ हमारे इतने सीनियर लोग बैठे हैं, पिम्मी आंटी हमारे घराने की बहुत सीनियर शागिर्दों में से हैं, और बड़ा अच्छा खुद गाती भी हैं, तो इन लोगों के लिए नहीं है, लेकिन जो बच्चे सीख रहे हैं, जो स्टूडेंट यहाँ पर मौजूद हैं, मैं उनके लिए ये थोड़ा सा पेश कर रहा हूँ। सबसे पहले राग, फिर रागों के बोल और लय, लय और राग के सुर, और फिर शब्द उसके लिरिक्स हैं। सुरों में जकड़ दिया जाता है लफ्जों को, शब्दों को, तब वो बोल बनते हैं। जैसे ये एक हमारे दादा जी की बंदिश है, छाड़ दे मोरान चरा घर जाने दे मई का देखत सब लोगवा। तो अब ये जितने भी ये बोल हैं ये कामोत राग के बिल्कुल जो करेक्ट मैनर में उसको पिरो दिया जाता है। बंदिश इन तीन चीज़ों के ऊपर खड़ी होती है, राग के स्वर, राग के शब्द और राग। अब जैसे अभी हम गा के बताएंगे, अब ये राग के औचार हैं, मारे ga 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 ma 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 da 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 ba ba ga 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 ma ma ma
ga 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 ma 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 da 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 ba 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 ga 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 ma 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 नरम है वो करेक्ट पढ़नी चाहिए उस अंदाज से एक है गा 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 मा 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 दा बा गा मा दा बा दा दा बा गा मा दा बा गा मा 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 दा बा गा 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 देखिए कि राग से राग कैसे बदलेगा ये उसके भी ठाट में आ रहा है ग ग ग अब देवत कामोद का भी बड़ा ही अटूट अंग है और अब ये देवत हमीर की लगने जा रही है तो क्या तासुर पैदा होगा जागत भाई जल्दी ना करो अल्लाह के वास्ते जरा सा संभलो पहले सुन लो ग ग ग अब ये देवत पे जाने के लिए भी पहले ये ग्राउंड बनाई जाएगी ग ग म ग म ध ध ध ये कामो उधर मैं दोनों मिक्स कर रहा हूँ गामा न पगामा पामरेदा अब गामा समझ आ रही ना कि ये किस तरह से अलग हो गया नी दा पा सा सुरों में अब ग ग म द द नि प द म प ग म द प रे स ग म रागनंद सुर वही हैं कल्याण हाई का ही ठाट चल रहा है कैसे कैसे वो तीव्र मध्यम और वही देवत वही कैसे पूरा एटमॉस्फेयर चेंज हो जाता है जरा गौर करने की चीज है अब ग म द प ग म प म रे सा कामोद है ग म द क्योंकि वो इस देवत के साथ निषाद की पूरी ताकत मिलेगी ग म ये उसकी खुसूसियात हर राग की अपनी एक खूबी होती है उसके लिए अब यही नंद में जाता है यही देवत है ग म ग प प द नि
में आया, मतलब सुरों के एक ही वक्त के ये राग हैं, फिर भी ग म प न न प म प ग म ग बिहार ग म प न ग आती है लारे बंदी, तान बंधान और लारे बंदी, वो सारी गायकियां इवन चाहे वो ध्रुपद की हो, ख्याल के किसी घराने की हो, वो कहां इकट्ठी होती हैं, आके वो दो बंदिशों में आपको सुनाते हैं। उसमें तान बंधान, बोल तान, बोल बांट, उचक समेट, वो क्या है देखिए। लागे लागे गुलाम अली खान साहब ने सबसे पहले गायकी अंग की सरगम क्या है, एक तो है सरगम, वो तो किसी की इजाद नहीं है, किसने इन्वेंट किया कोई नहीं जानता, उसको इम्प्रोवाइज अलग अलग तरीकों से सब घराने के बुजुर्गों ने किया है। अब ये गामा पामा गामा गा आ, यानी कि जो आकार जो सरगम की जाए उसका आकार तुरंत फेरा जाए, और कोई भी तान ऐसी ना हो जिसके पीछे उसका दिमाग ना हो गाने वाले का, कि मूड में आके कुछ ही कह दिया। आ आ आ जैसे गए हम पा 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 मा मा पा आ गा नी नी आ पानी दा आ आ बड़ी मेहरबानी, इस माइकों को खोल दो यार। I'm
बंदी में मजे मीर भी हैं, लहक डुरन मुरन, अब दौड़न दुरन से दौड़न और मुड़न गामा बामा गामा गरे दानी सा, अब ये दौड़े मुड़े इजाजत है भाई भाई गामा बानी सा आ, आ, आ मुड़न आ ने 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 पापा मामा बाबा गा गा मा गा गामा बामा बामा गामा गा दानी सा ऐसा है कि कुछ ताने सीमेंट के कही जाते हैं, हल्की जो होती हैं, और कुछ हैं जैसे मैंने कहा लारे बंदी के पुराने ज़माने की, जो खासकर ग्वालियर, क्योंकि ग्वालियर के बगैर अगर कोई कहे कि मैं ख्याल घराना हूँ तो वो कोई घराना नहीं जब तक ग्वालियर मिक्स ना हो उसमें, क्योंकि ग्वालियर का बहुत कुछ बहुत देन है ख्याल गायकी को। तो क्योंकि पहले ज़माने में माइक वगैरह कुछ होता नहीं था तो वो किस तरह से बड़े तगड़े लोग होते थे, तो इस लहक गरन और गमक को किस तरीके से वो करते थे, अब हम तो उतने वो नहीं कर सकते, वो तो वही लोग करते थे, तो किस तरह समेट के और किस तरह खुले मुंह से इसको किया जाएगा, थोड़ी थोड़ी झलक हम आपको दिखाएंगे। ये राग भी इसमें खराब नहीं होगा, सीख रहे हैं जो स्टूडेंट हैं या कोई भी अगर सवाल करना चाहे, कोई भी किसी का कोई क्वेश्चन है तो प्लीज आप कर सकते हैं। हाँ जी, अच्छा अच्छा, लहक और गमक जी, एक्चुअली लहक को ही गमक कहा जाता है, लेकिन पहले जो लहक शुरू होती है तो ये कई तरीकों से होती है। जब हम राग का अनफोल्ड ख़त्म करते हैं, यानी कि अंतरे के बाद जो का जो पोर्शन आता है उससे पहले भी कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोग ग म ग म ग
ये भी एक अंदाज है, लेकिन ये हल्कापन आ जाता है राग में, क्योंकि राग की जो एक एक पर्सनैलिटी अपनी वो होती है वो थोड़ी सी जाती रहती है। इधर इधर दे दो थोड़ा सा तानपुरे को, तब तो कुछ मजा भी आएगा। भैया इसको खोल दो यार। इसको समेट लेंगे, ये लहक सर कहते हैं कि आप लोग प्लीज तशरीफ रखें, बेटा उनको बैठने दो, आप इधर आए बेटा, उठ जाओ। के ये मुर्गी की ताने हैं या जमजमे की ताने हैं, एक मिनट तब थोड़ा भारी हो रहा है, तो लोग सोचते हैं कि ये मुर्गी की ताने, ये तो बहुत सोफिस्टिकेटेड गमक जब पकती है और बहुत सुर में वो उसका निकास अगर हो तो वो इस तरह से आती है, लेकिन मुश्किल है ये, सब आवाज़ों में ये होना मुश्किल नहीं है, कुछ ज़रूरी भी नहीं है, मगर ख़ास ख़ास लेकिन हो, लेकिन जहाँ ज़रूरत है वहाँ हो। है ये भी गमक का ये पोर्शन, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत करके इसको साफ करके भी ये लहक शुरू हुई। आखिरी हिट तक वो सुर में रहे, अरे अब होता क्या, अरे रे तो दोनों बिखर जाएंगे, अरे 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 सा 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 सा। ये है वो चीज। अब साधना में सबसे बड़ी चीज है सुर का साधना, सुर को साधो, सरगम को पहले पकाया जाए, जैसे जब भी मेरे से सीखते हैं, इसमें चंद्रिका जी भी बैठी हैं, माला भी हैं, और भी जितने सीखने वाले हमारे पास आते हैं, तो हम उनको पहले ये कहते हैं कि सरगम को पकाओ, सरगम को याद करो, सुरों को। तो अक्सर होता क्या है कि वो कुछ लोग कहते हैं ये तो हमने किया हुआ है बचपन से, तो जाहिर सी बात है कि सारे गामा पादा निशा सब ने किया ही होता है, जैसे सारे गामा पादा निशा, वो उन्होंने किया। जब हम उस स्टूडेंट को कहते हैं कि सा लगा के सीधा पा पे जाओ, तो अब सारी जिंदगी का झगड़ा शुरू, समझ रहे हो, क्यों वो उसे पता नहीं होता सा पा पा मा, इसी तरह 1200 मा मा गा
इसी तरह सुरों को याद करना चाहिए स्टूडेंट्स को, जैसे भी उनके गुरु उनको वो शिक्षा दें, ये एक बेसिक चीजें हैं। इसमें कोई शक नहीं कि सारे गामा पादा नीसा सबने सुना होता है, लेकिन जब हम उसे रूटीन से हटके करते हैं तो वो उनसे नहीं होता। सारे गामा पादा नीसा साने दामा मगरे गामा पादा नीसा ने दामा मगामा पादा नीसा ने दामा मगामा पादा नीसा ने दामा मगामा पादा नीसा ने दामा मगामा। अब ये सीधे बिलावल ठाट के सुर हैं। अभी इसमें हमने किसी राग को तरतीब नहीं दिया, समझ रहे हैं? गामा ने दाने दाने दा पा मा पा गामा रे सा गामा द, सुर वही है। अब राग आ गया ने ने दा पा मा पा ने दा पा मा पा गामा रे गामा रे सा ने दा गा गामा रे गामा द दा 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 ने ने दा ने दा मा मा पा सा ने रे सा ने दा ने रे सा ने दा पा मा पा गामा रे पा गामा द। आ गया राग सुर, पहले सुर साधे, आवाज़ को वॉइस कल्चर जिसे कहा जाता है किया जाए, और आवाज़ का जो गाने वाला है, जो भी गाने वाला होता है, उसके लिए सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो होती है वेदर का चेंज और ये और वो, क्योंकि सबसे ज़्यादा असर आवाज़ के ऊपर ही होता है। हर गाने वाले के लिए मुश्किल यही होती है। तो सुर को इतना साधो कि कम से कम वो याद रहे। कैसे हमारे फोक संगीत से ये संगीत आया था, इसलिए हमने वो रात का राग चुना शुरू में और उनकी चर्चा की। जैसे सुबह के कोमल और तीव्र सुरमों में कैसे फर्क पड़ता है। और फ्रेजिस की क्या इंपॉर्टेंस है राग में, वो भी एक बहुत बड़ी चीज है, वो भी साथ में इसके हम करेंगे। भैरव के जैसे सुर हैं, क्योंकि इस पूरे राग में ये मार्ग राग है। मार्ग राग में यंगस्टर्स के लिए बता दूं, उन रागों को कहा जाता है जिसके ठाट का नाम भी हो और राग भी हो, जैसे मारवा राग, तो मारवा ठाट भी है राग भी है। तो भैरव, प्रथम भैरव सुबह की शुरुआत इससे होती है, तो इसलिए ये भैरव के सुर।
भैरव की शक्ल है, राग है। इसी तरह ये कुछ हमारी गायकी भी आकार ही की है, तो हम आकार से रीनो कम हम लोग करते हैं। रागों के सुर जैसे इसी में कलिंगड़ा जोगिया बहुत से सुबह के और राग भी इसमें से लिए गए हैं। अब एक साहब मेरे पास आए तो कहने लगे, साहब ये बागेश्वरी क्या रागनी है? मैंने कहा ये भी राग ही है, उसका थोड़ा नाम थोड़ा सुनने में फेमिनेंट लगता है, सर लगता है। अब हम बागेश्वरा तो कह नहीं सकते उसको, वो बागेश्वरी रहेगी, लेकिन वो बाकायदा राग है। ये रागनी का ये मतलब नहीं है कि वो उस तरह से हो गया है। इसी तरह सुरों के तासुर रागों के सुबह के शाम के बदलते जाते हैं। अब थोड़ी जैसे सुबह का ही है, आप सब लोग जानते ही हैं जो कुछ बातें हैं कि रागों के कैसे सुर सुबह में वो या शाम के मिलते जुलते रागों में किस तरह बदल जाते हैं। थोड़ी को बाद में करते हुए थोड़ा सा ये भैरव से ही कनेक्टेड राग की बात कर लेते हैं। हो गया टाइम, बस दो मिनट में से ख़त्म कर रहे हैं। अब यही सुर हैं उनको और कमजोर करते तो जोगिया में किस तरह वो उत्तरांग में उसका जोर पकड़ता है। सारे मा पैदा सारे क्वेश्चन करना चाहते हैं तो बताइए। एक दो बोल हम एंड में आय नवालम के भैरवी में से खत्म कर देंगे। माला जी फिर मत कहिएगा। थोड़ा देर तो हो गई है, उन्होंने इशारा भी कर दिया, लेकिन दो तीन मिनट, दो तीन Thank you.
ये जंगला भैरवी में है, असल इसका जो पर्शियन नेम है वो है जंगला, इसको जंगोला, जंगोला से जैसे ये पंजाब में आई है तो इसका नाम जंगला कर दिया उन्होंने। ये भैरवी की एक प्रकार है, लोग अक्सर इसको कोई मिश्र करवाने कुछ कुछ बोलते रहते हैं, उन्हें पता नहीं है, लेकिन ये जंगला भैरवी में। और ये मध्यम को शरज बना के गाई जाती है, ये स्टूडेंट्स याद रखें जो इसके इसको गाने के शौकीन हैं। सारे गम करना है कि आए ना बालम
साथ